Good morning, Roshni. Roshni, are you there? Good morning. Good morning, Jitu. Good morning, sir. Okay, I am audible. Okay. So what I'll do, I'll briefly, first of all, revise the previous field which I was discussing yesterday. See, as per previous theory of heat exchanges, I just briefly summarize. All right. It states that all bodies at all temperature above absolute zero emit and absorb heat radiation simultaneously. Emit bhi karti, absorb bhi karti. Heat radiation at all times in all directions. All right. Teen cases humne liye, hot body, cold body, or body whose temperature is same as that of the surrounding. तो जब हॉट बॉडी होती है तो उसका मतलब क्या उसका टेम्परेचर इज ग्रेटर देन टेम्परेचर ऑफ द सराउंडिंग कोल्ड बॉडी होती है उसका मतलब क्या टेम्परेचर ऑफ द बॉडी इज लेस देन टेम्परेचर ऑफ द सराउंडिंग एंड द बॉडी इफ द टेम्परेचर्स आर इक्वल इज सेड टू बी इन थर्मल इक्विलिब्रियम ओके नाउ ये क्या बोलता है ऑल बॉडीज मतलब ये भी ये भी ये भी ऑल थ्री बॉडीज एमिट एंड एब्सॉर्ब ये भी कर रही है emit and absorb ये भी कर रही है emit and absorb ये भी कर रही है emit and absorb but being hot this body emits more heat and absorbs less heat from where from the surrounding therefore net exchange of heat is where anyone net exchange of heat will be where towards the body or away from the body away from body away from the body And therefore, what happens? Temperature of the body falls. Cold body. Even this body emit and absorb, but being cold, it absorbs more heat and emits less heat. Therefore, net flow of heat is there. Tell me. Net flow of heat is where? Net flow of heat is where? Bolo, bolo. Afif, net flow of heat is where? Sir, towards. Towards the body. All right. Consider a body whose temperature is same as that of the surrounding. Even this body emit and absorb. But being at the same temperature, whatever it absorbs, the same it emits. And hence, there is no net exchange of heat between the body and the surrounding. Such a body is said to be in thermal equilibrium. Such a body is said to be in thermal equilibrium. All right. तो ये हम लोगों को देखा था प्रीवॉस थ्योरी नाउ विल डू नेक्स्ट लॉ व्हिच दैट इज द किरचॉफ लॉ देयर आर टू स्टेटमेंट्स आई गिव यू आई हैव ऑलरेडी गिवन कल पिक्चर खींच के भेजा था मैंने ये सब आपको लिखना है अपने नोट्स में एक नोट्स बनानी है आपको एंड देन पढ़ाई वहां से करनी है योर हैंड रिटन नोट्स नहीं तो यू विल नेवर नो व्हाट टू डू हाउ टू डू मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसको प्रॉपर सिस्टमेटिक नोट्स में बदलो विथ लॉट ऑफ इंटरेस्ट एंड एंथुसियाज्म All right, there are two statements. Kirchhoff's law of radiation. अभी Kirchhoff's law है ना? हमने current electricity में भी Kirchhoff's law किया था. Student बोलते हैं, sir अगर आया state Kirchhoff's law, तो कैसे कर देंगे? First of all, they will not ask Kirchhoff's law. Either Kirchhoff's law of radiation or Kirchhoff's law, first law, Kirchhoff's second law, current electricity में वैसा था. And either there is only one law, Kirchhoff's law. There are two statements I'll give. First statement and second statement. अपने को दोनों learn करते हैं. First statement is based on this formula E upon chota a equal to E b. And second statement is very simple, just E equal to a. Here I would like to ask Om, what is capital E means? Om. उष्णा कैपिटली क्या होता है उष्णा यस सर व्हाट इज कैपिटली अच्छा कैपिटली भी क्या होता है वैष्णवी व्हाट इज कैपिटली
प्रीतिका प्रसाद, ओ प्रसाद दैट इज राइट, कैपिटल इज एम एस यू पावर. अरे ढूंढ के देख के बोलो मेरे को चलेगा, मैं आई कांट सी यू, यू कैन ऑलवेज सी व्हाट इज द आंसर. ओके एम एस यू पावर व्हाट इज छोटा ए नहीं छोटा ए. रितिका व्हाट इज छोटा ए. कोनन छोटा इज कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन एंड EB इज MSU पावर फॉर परफेक्टली डैम्पड. सो व्हाट दिस लॉ स्टेट्स यू नो द रेशियो ऑफ MSU पावर टू द कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन इज सेम फॉर ऑल बॉडीज एट अ गिवन टेंपरेचर एंड इज इक्वल टू MSU पावर ऑफ परफेक्टली डैम्प्ड बॉडी एट दैट टेंपरेचर. ये खाली ये लिखना है और फिर इसको देख देख के बोलना है सेम दैट MSU पावर टू द कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन इज सेम फॉर ऑल बॉडीज एट अ गिवन टेंपरेचर and is equal to MSU power of a perfectly black body at that temperature. Now, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, EB को नीचे ले जाता हूँ. What will I write there? For E by EB equal to छोटा A, इसको यहाँ, इसको वहाँ. But what is E by EB? By definition कल किया था. What is E by EB by definition? छोटा E. So छोटा E equal to छोटा A, and therefore we can say alternative statement, and that is nothing but coefficient of emission of a body is always equal to coefficient of absorption at a given temperature. So, ये आपको दोनों statement ध्यान में रखने हैं, ये भी और ये भी. Because कभी कभी CT और NEET इसमें चार equation लिखते हैं ऐसे A, B, C, D. A, B, C, D. अब बोलते हैं which one of them is Kirchhoff's law. इधर कुछ E by A equal to EB लिख देते हैं, इधर EB by A equal to E. इधर लिखते हैं E by EB equal to A and इधर कुछ भी ऐसे ठोकम ठोक करके चार बनाते. फिर अपने को ये ध्यान में होगा ना तो अपन ये देखते आ रहे हैं ये बराबर यहाँ पे B is the answer. इसलिए you have to be very careful, you have to understand everything properly. Your network bandwidth is low. All right, so there are two statements. So you have to learn all the both the statements. Now, इसका theoretical proof है. Theoretical proof means thought experiment. सर खाली सोच सोच के इसको कैसे prove करना है वो देखना है हमको कैसे करना है. इसके बारे में इसका question है. Give a theoretical proof of Kirchhoff's law. Thought experiment मतलब no real experiment, only thought, सोचा हुआ. तो सबसे पहले सर एक्सपेरिमेंट पे जाने के पहले मैं कुछ बातें बताना चाहता हूँ यहाँ पे दैट आई जस्ट सर यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करें. और ये का फॉर्मूला क्यू अपॉन एटी, का फॉर्मूला क्यू अपॉन एटी. एनीबडी ऑफ यू कैन टेल मी व्हाट इज क्यू इन दिस, एनी वन ऑफ यू? व्हेनेवर आई विल से एनी वन ऑफ यू मीन्स विधि, देन अफीफ, देन उष्णा एंड जीतू. दीज चार में से आंसर देना ही है कंपलसरी. व्हाट इज क्यू मींस? सर हीट एमिटेड फ्रॉम, दैट इज राइट, हीट एमिटेड ए इज एरिया एंड टी इज टाइम. सो क्यू इज नथिंग बट हीट गिवन आउट और एमिटेड. नाउ सपोज ए इज 1 एंड टी इज 1, मतलब 1 मीटर स्क्वायर या 1 सेंटीमीटर स्क्वायर यानी 1 यूनिट एरिया और यूनिट टाइम में, तो व्हाट विल बी ई? इसका मतलब क्या है? Q is the amount of heat which is emitted by A equal to 1 and T equal to 1, then that heat is nothing but equal to MSU power. और अगर ये ब्लैक बॉडी के साथ होता है तो that EB equal to, वो ध्यान रखना. If Q is given by a black body for unit area for unit time, then that Q is nothing but equal to EB. ब्लैक बॉडी के लिए EB equal to Q upon AT होता है, इसलिए. Okay. नंबर टू मुझे एक बात बताओ, इफ दिस इज अ ब्लैक बॉडी उसके ऊपर हीट क्यू आई तो हाउ मच इट एब्जॉर्ब्स क्यू हीट आई ब्लैक बॉडी के ऊपर तो कितना एब्जॉर्ब करेगा? चारों में से एक को बोलना कंपलसरी है.
ब्लैक बॉडी के ऊपर जब हीट आती है तो कितना एब्जॉर्ब होता है? 98% मतलब 100%. क्यों आया तो क्यों एब्जॉर्ब किया? 98% तो वो क्या बोलते हैं, यू अज्यूम व्हेनेवर ब्लैक बॉडी इट इज फेरिस ब्लैक बॉडी. ऑलराइट, तो क्यों? और अगर ऑर्डिनरी बॉडी होती उसके ऊपर क्यों आता? सपोज इसका कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन छोटा है तो कितना एब्जॉर्ब होता है इसका? कितना एब्जॉर्ब होता है? एनीवन, हाउ मच इट विल एब्जॉर्ब इफ क्यू इज द अमाउंट ऑफ हीट इज द कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन? सर कैन यू रिपीट? तुम बोलो. हां, व्हाट इज ए का फार्मूला? व्हाट अपॉन व्हाट ए का फार्मूला? क्यू ए अपॉन What is QA in this? Amount of heat absorbed. Heat absorption. What is your formula for amount of heat absorbed? Cross multiply A into Q. So, if Q heat aati hai, toh ordinary body absorb karti hai A times Q. Ye karti hai Q, kyunki A times Q idhar bhi, but A is one for a black body. So, Q aati hai, toh Q absorb hoti hai. Idhar Q aati hai, toh A Q absorb hoti hai. And remember. Can you repeat? देखो, अगर ब्लैक बॉडी होती है ना तो क्यू अमाउंट ऑफ हीट आई तो क्यू का क्यू एब्जॉर्ब होता है, इतना मालूम पड़ा? यस नो? यस नो बोलो ना, जो रिपीट करने को बोला है वो इतना तो बोलो कि समझा कि नहीं. ओके, अगर क्यू ऑर्डिनरी बॉडी पे आई तो कितना एब्जॉर्ब करेगा वो? ए टाइम्स क्यू, क्योंकि क्यू इज ए टाइम्स क्यू फॉर्मूला. नहीं समझा? हाँ समझा. Okay. And remember, if a body is in thermal equilibrium, as per Prevost theory, what is happening? Anybody can tell me? Prevost theory, as per Prevost theory, if body is in thermal equilibrium, if Q is the amount of heat absorbed per unit area per unit time, how much it is emit per unit area per unit time? Same. जो एब्जॉर्ब करता है उतना पूरा एमिट करना पड़ता है, और जो भी एमिट करता है फ्रॉम यूनिट एरिया यूनिट टाइम दैट इज एमिसिव पावर. अगर ब्लैक बॉडी ने किया क्यू एमिटेड पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम, दैट इज नथिंग बट एमिसिव पावर परफेक्टली ब्लैक बॉडी. इसको ध्यान में रखिए. लेट अस अंडरस्टैंड नाउ हाउ टू डू थ्योरेटिकल प्रूफ ऑफ किरचॉफ्स लॉ. कंसीडर अ यूनिफॉर्म टेंपरेचर एनक्लोजर. एक यूनिफॉर्म टेम्परेचर एंक्लोजर है, मतलब इसके अंदर टेम्परेचर विल रिमेन यूनिफॉर्म. इस एंक्लोजर के अंदर ये इस तरह से बनाया चीक वॉल का कि बाहर की हीट अंदर नहीं जा सकती, अंदर की बाहर नहीं जा सकती. और उसके अंदर दो बॉडीज, ऑर्डिनरी बॉडी ए एंड अ परफेक्टली डेड बॉडी बी आर एंक्लोज्ड. ऑर्डिनरी बॉडी ए एंड परफेक्टली डेड बॉडी बी. After some time, what will happen? You know, the bodies A and bodies B will come in thermal equilibrium. Means what? You know, temperature of body A will be same as temperature of body B, and will be same as the temperature of the surrounding. Don't you agree? This will happen naturally. कोई body दो body है, दो घर में दो suppose दो object रखे हुए हैं, तो दोनों का temperature same ही होता है ना, unless and until you're heating somebody. Some of the object. Okay. So, यहाँ पे और uniform temperature enclosure, उसके अंदर दो bodies, कौन सी दो bodies? A and B. A is ordinary body and B is which body? B कौन सी body है? Black body. That is right. Perfectly black body. All right. Now हमको prove करना है A equal. Now मुझे एक बात बताओ, कौन सी body पे ज्यादा heat आएगी? Suppose इसके ऊपर Q heat आ रही है, इसके ऊपर हीट क्यों आ रही है पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम, इसके ऊपर कितनी हीट आएगी, इंसिडेंट होगी? बी के ऊपर कितनी इंसिडेंट होगी? एनीबॉडी कैन टेल मी? बी के ऊपर, इसके ऊपर सपोज क्यों अमाउंट ऑफ हीट आई पर यूनिट एरिया पर इंसिडेंट हुई, क्योंकि बॉडी एमिट एंड एब्जॉर्ब ना, तो एमिट और एब्जॉर्ब करने के लिए उसके ऊपर इंसिडेंट तो होनी पड़ती है. सपोज क्यों इसके ऊपर आई तो इसके ऊपर ज्यादा आएगी या कम आएगी? इससे ज्यादा आएगी या कम? इक्वल इक्वल आएगी. नेचर विल नॉट डू एनी पार्शियलिटी.
nature will send the same amount of heat. For example, मैं पार्शियली नहीं कर रहा हूं, मैं जो बोल रहा हूँ सबके ऊपर सेम इंसिडेंट हीट हो रही है, लेकिन देर आर सर्टन ब्लैक बॉडीज, देर आर सर्टन स्लीपिंग बॉडीज, तो जो ब्लैक बॉडीज वो एब्जॉर्ब कर रही है बराबर, लेकिन मैं तो सेम दे रहा हूँ, तो नेचर सेम दे रहा है. ह्यूज द अमाउंट ऑफ हीट इंसिडेंट ऑन ईच बॉडी पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम, पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम, मतलब ए इक्वल टू वन, टी इक्वल टू नाउ फॉर बॉडी ए, आउट ऑफ ए टेल मी हाउ मच इट विल एब्जॉर्ब, इट विल एब्जॉर्ब ए टाइम्स क्यू, क्योंकि उसका कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन छोटा ए है. नाउ बट इट हैज टू रिमेन इन थर्मल इक्विलिब्रियम, उसने ए क्यू एब्जॉर्ब कर लिया पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम, बट इट हैज टू रिमेन इन थर्मल इक्विलिब्रियम, तो हाउ मच इट विल एमिट पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम, एनीवन? उसने ए क्यू एब्जॉर्ब किया पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम एंड इट हैज टू रिमेन इन थर्मल इक्विलिब्रियम, तो व्हाट इट विल हैव टू डू कंपलसरीली, एनीवन? क्या कर रहा होगा सम हीट, या एग्जैक्टली सेम, इट हैज टू एमिट, तो टेंपरेचर बढ़ जाएगा, सो ए क्यू इज द अमाउंट ऑफ हीट एमिटेड पर यूनिट एरिया पर यूनिट, रिमेंबर व्हाटएवर अ बॉडी एमिट्स पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम इज एमिसिव पावर. And therefore, we can say E equal to AQ. Because as per definition, whatever a body emits per unit area, per unit time, that becomes its emissive power. Here it is emitting A times Q. And it is ordinary body. So, E bhi likhta tha yahan pe, E equal to AQ. This is equation number one. Come to body B. After Q, how much it will absorb? ये मेरे को बोलो प्लीज, बोलते जाओ उसने कितना ड्रॉप करेगा क्यू में से, हां 100% क्यू एंड हाउ मच इट विल हैव टू एमिट पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम टू रिमेन इन थर्मल इक्विलिब्रियम, क्यू क्यू एंड ब्लैक बॉडी के लिए व्हाटएवर अ बॉडी एमिट्स पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम इज नथिंग बट एमिसिव पावर, देयरफॉर एनीबॉडी कैन टेल मी व्हाट वी आर राइट लेफ्ट हैंड साइड, ई बी मैं क्या लिखूं, ई बी EB. That is very good of you. Equation number two. And here I divide 1 by 2. What will I get? E by EB. AQ by Q. Therefore, chota E equal to chota A. Khalla, that is the proof. That is the proof. Ek bar fir se. Consider uniform temperature at closer. There is two bodies, ordinary body A and a perfectly black body B are enclosed. After some time, both bodies A and B and the surroundings will come in thermal equilibrium. Alright? Now, according to Prevost's theory, this is possible only if amount of heat absorbed per unit area per unit time by both the bodies is equal to amount of heat emitted per unit area per unit time. So let consider body A. Let Q be the amount of heat incident on each body per unit area per unit time. Body A. Out of Q, it will absorb A Q because A ka formula QA upon Q, the QA ka formula A times Q. It will absorb A times Q amount of heat per unit area per unit time. But to remain in thermal equilibrium, it has to emit also per unit area, AQ amount of heat per unit area per unit. Therefore, emissive power equal to AQ, equation number one. For body B, out of Q, it will absorb entire heat Q per unit area per unit time. But to remain in thermal equilibrium, it will have to emit also Q amount of heat per unit area per unit time. Therefore, E B equal to Q. Equation number two, divide 1 by 2. So we get E by E B equal to AQ by Q, that is A. But E by E B by definition is total E, and therefore coefficient of emission is equal to coefficient of absorption, and hence we prove Kirchhoff's law. Kirchhoff ne khud hi law banaya, khud hi socha, aisa kuch kiya nahi usne experiment. सोच सोच के लॉजिकली इसने अपना ये प्रूव कर दिया. एक बार गो थ्रू कर रहा हूँ सब लोग, मैंने फोटो खींच के भेजा था कल,
कल हमने भेजा था, जीतू मिला है तुमको कि नहीं? जीतू मिला है कि नहीं? सुबह भेजा वो कि सब कल रात को भेजा था वो? सब वो कल सब कल सुबह भेजा वो या फिर राज वाला? सब जीतू नहीं मिला क्या? सब वो कल सो जो आपने कल सुबह भेजा था वो मिल गया, मिल गया सर, मिल गया। तो वो टू स्टेटमेंट्स, हाँ एक्चुअली टू स्टेटमेंट्स, और ये प्रूफ भेजा था कि नहीं, जरा चेक करो प्रूफ, ऐसा डायग्राम ये डायग्राम भेजा था कि नहीं, जरा चेक करो ना बेटा। हाँ सर चेक करो। हाँ नहीं सर नहीं है, नहीं है। आर यू श्योर? हाँ सर। आर यू श्योर आफिफ, जरा देखो। यस सर आई चेक्ड, इट्स नॉट दैट। ओके तो मैं आज भेज दूंगा, चलो ठीक है। स्ट्रॉन्गली दी फोटो इज नॉट दैट, दी रेस्ट दी सो दी डेरिवेशन इज दैट। व्हिच डेरिवेशन? This only which you have done on the board. ये ऐसा diagram है क्या? Sir, it's there, it's there. तो वही ना बोला मैंने, क्या है? This diagram is not there. Sir, it is there. Just show to the all students, सब सोए हुए हैं ऐसा लगता है, क्या मालूम? उसने जरा देखो ना, please show to the all students that page if you can. तो लेकिन laptop पे हो ना तुम? Yes, sir. Not possible to show? Sir, will you be able to see? I will be able to see. Everybody will be able to see. एक बार रखो। पता नहीं ये लोग देखते हैं डबल। मैंने तुम्हारे को सबको भेजा है। हाँ एक मिनट, एक मिनट। हाँ एक मिनट, ये रहा ना, ये सेम डायग्राम ये रहा। ये देखो क्या बात कर रहे हो तुम लोग यार। गुड गुड गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। ओ आफिफ एंड जीतू, ओ आफिफ एंड जीतू। यस सर। देखा कि नहीं? सर मुझे तो अभी भी नहीं मिल रहा। क्या सर? अभी भी नहीं मिल रहा। सर इट्स अ डिफरेंट पीडीएफ आई गेस। हां सर मिल गया, मिल गया सर, सब मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया। क्या रहे तुम्हें मिल गया में? सर वो ट्यूसडे को भेजा हुआ था। अरे जब भी भेजा है यार। मैं एक बात जानता हूँ कि तुम लोग यार लिख रहे हो कि नहीं नोट्स, नहीं तो कभी चैप्टर समझ में नहीं आएगा। बोलेगा सर आपने कहाँ कहाँ से पढ़ा था, याद नहीं आ रहा है हम लोगों को, क्या किया क्या नहीं किया, पूरे दिन घर में बैठ के पढ़े रहते हो। लिखो बराबर, बनाओ नोट्स अपनी। मैं होता तो एकदम अच्छी अच्छी राइटिंग में प्रॉपर एकदम एक एक डायग्राम बनाता, समझ समझ के मेरे नोट्स ही पढ़ता था मैं बाद में। वाओ वाओ वाओ, सारे प्रॉब्लम में सिस्टमेटिकली सॉल्व करता उसको। क्या पता कैसे कर रहा हूँ काम तुम लोग से। एक तो तुम लोग मजा ले रहे हो ऑनलाइन का, एक्चुअली सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है, जिसको पढ़ना नहीं है ना वो नहीं पढ़ेगा। ऑफलाइन में होता तो मार मार के मैं काम कर रहा था तुम लोग से, फिर बेंच पे ही खड़ा कर दिया था, स्टैंड अप ऑन द बेंच पीछे जाके, और फिर क्वेश्चन पूछता रहता था, बोल बोल ऐसे खड़े हुए स्टूडेंट्स सब पीछे मुड़ के देखते थे उससे, इतना मजा। कोई वहां पे तो बोल नहीं सकते कि मैं नहीं बोलूंगा, इधर तो मेरा माइक खराब, ये खराब, वो खराब करके नाटक। और कई लोग तो जैसे ओ ओम उसके मन में आता है तभी बोल देता है। चलो एनीवे लेट अस प्रोसीड फर्दर। अब एक अगला लॉ है स्टीफंस लॉ ऑफ डेविएशन। खाली ध्यान रखो जब तक तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं होगा टीचर कैन नॉट डू एनीथिंग। स्टीफंस लॉ ऑफ डेविएशन
ये मैंने भेजा है, ये भी भेजा है मैंने, स्टीफंस लॉ ऑफ डेविएशन। खाली एक ही बात ध्यान रखो, स्टीफन याद रखने का मेथड है ये, आई डिड नॉट टेक इट दिस थिंग। स्टीफन वॉज इन लव विथ पीबीबी। स्टीफन वॉज इन लव विथ हुम? ओ पीबीबी का फुल फॉर्म परफेक्टली ब्लैक बॉडी, दैट इज राइट। कितने लोगों ने सोच के रखा है सर आप कुछ भी बोलो, हम लोग मुंह खोलेंगे नहीं, आप बोलते जाओ बस, everybody will watch silently, हम लोग नहीं बोलेंगे चाहे कुछ भी कर लो आप। तो Stephen was in love with perfectly black body, उसने अपनी पूरी सारी जिंदगी perfectly black body के ऊपर experiment किया, finally क्या पाया हमारे में? What did EB means? What did EB का मतलब? Sir, emission of perfectly black body. नहीं, एमिशन नहीं बोलते उसको, बोलते एमिसिव पावर ऑफ अ परफेक्टली ब्लैक बॉडी। व्हेनेवर यू आंसर ना यू लर्न, हमेशा आंसर देने में तैयार रहो। व्हाट इज ईबी मींस उष्णा? सॉरी सर, उष्णा ईबी मींस एमिसिव पावर ऑफ परफेक्टली ब्लैक बॉडी। और ये क्या ही है? ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। और इसको क्या बोलते जो ऊपर रहता है उसको? स्टेटमेंट एम इज यू पावर ऑफ अ परफेक्टली ब्लैक बॉडी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फोर्थ पावर ऑफ इट्स एब्सोल्यूट टेम्परेचर। आलोक इसको बोल के बता, आलोक गुप्ता, आलोक गुप्ता, आलोक गुप्ता सोया हुआ लगता है। कोनन कुरेशी, पहले खाली यस और नो बोल, यस आर यू देयर और नो? कोनन कुरेशी आर यू देयर और नो? Aska? Sir, can I say? Who? Sir, Vaishnavi. Can I mean? Haan, Vaishnavi, bol, chal. Emissive power of a black, emissive power of a perfectly black body is directly proportional to the fourth power of the absolute temperature. Lovely answer. Best answer, Vaishnavi. Vaishnavi must answer ekdam. And therefore, you know, we can say EB equal to some constant into T raised to 4. This constant is divided by sigma, and this sigma is called Stephen's constant. Sigma ko bolte Stephen's constant. But tell me, suppose this is equation number 1. Now tell me, by definition, what is E by EB? Idhar kya likho? E by EB? Small e. Small e, lovely. Lovely. Who is this? Very good answer, Kunan Kureshi. Ritika sir. Ritika here. Ritika, are you Ritika? Pehli bar boli tum. This is what I want. And tell me, using one, EB ke pehle I can write sigma T raised to 4. So therefore, what will be capital E? E sigma T raised to 4. But what is E ka definition? By definition, what is E ka formula? Anyone? E ka formula kya hai? Definition say, emissive power equal to what upon what into what? Who can say? Q upon AT. That's a lovely answer. Lovely answer. I like that answer. Ritika Prasad, you are too good. And therefore, tell me, can I say Q by T equal to E sigma A T raised to 4. What is Q in this? Anybody can tell me Q kya hai isme? What is Q means? Heat. What? Heat what? Emitted. That is right. Heat emitted per unit time is this. But don't you agree? Emit, sirf body emit karti hai ki absorb bhi karti hai?
एब्जॉर्ब भी करती है, बॉडी एब्जॉर्ब भी करती है। एब्जॉर्ब कहाँ से करती, एब्जॉर्ब कहाँ से करती, सराउंडिंग, सराउंडिंग से। रिमेंबर इफ टी जीरो इज द एब्सोल्यूट टेंपरेचर ऑफ द सराउंडिंग, देयरफॉर नेट रेट ऑफ एमिशन, नेट रेट ऑफ लॉस ऑफ हीट और नेट रेट एमिटेड पर यूनिट टाइम इज नथिंग बट ए सिग्मा ए टी रेस टू फोर माइनस टी जीरो रेस टू फोर। ये फॉर्मूला लर्न कर रहे हैं आप, लर्न बाय हार्ट। अगर मैंने कभी क्लास में बोला टेल मी द फॉर्मूला फॉर स्टीफन्स लॉ, तो आपको बोलना है Q by छोटा t equal to छोटा e sigma बड़ा a into bracket में बड़ा t raised to 4 minus बड़ा t 0 raised to 4, where Q is heat emitted, t is time, e is coefficient of emission, sigma is Stefan's constant, a is surface area of the body, t is the absolute temperature of the body, and t 0 is the absolute temperature of the of the surroundings. तो देखो एक बार फिर से, Stefan was in love with which body? Stefan was in love with which body? Perfectly black body. Your emissive power of a perfectly black body is directly proportional to fourth power of its absolute temperature. Therefore, it equals sigma T raised to 4, where sigma is Stefan's constant. We know by definition E by Eb equals chota e. Therefore, बड़ा ई इक्वल टू की इनटू छोटा इनटू ईबी क्रॉस मल्टीप्लाई है, ईबी के बदले आई कैन राइट सिग्मा टी रेस्ट टू 4, बट इसका खुद का फार्मूला क्या है, क्यू अपॉन केटी, देयरफॉर क्यू बाय डी इज सिग्मा एटी रेस्ट टू 4। ये तो सिर्फ एमिट की बात कर रहा है, बट अगर सराउंडिंग टेंपरेचर दिया होगा, प्रॉब्लम की बात कर रहा हूं, तो बॉडी मस्ट बी एब्जॉर्बिंग आल्सो फ्रॉम सराउंडिंग, देयरफॉर नेट रेट ऑफ लॉस ऑफ हीट और नेट रेट ऑफ एमिशन। इसमें खाली है ना, अगर पूछा होगा फाइंड रेट ऑफ लॉस ऑफ हीट, अगर ये पूछा होगा तो वी हैव टू फाइंड Q by T, खाली पूछा होगा हीट लॉस तो वी हैव टू फाइंड Q, ये ध्यान में रखना। अगर ब्लैक बॉडी दिया होगा, एनीबॉडी के लिए, अगर परफेक्टली ब्लैक बॉडी दिया होगा तो कौन सा डेटा हमारे पास ऑलरेडी है, एनीवन इस इक्वेशन में अगर बोला होगा ब्लैक बॉडी तो क्या लिख सकते हैं हम लोग, चलो हिंट देता हूं, व्हाट इज इक्वल टू ए इक्वल टू वन, जैसे ए इक्वल टू वन होता है वैसे ही इक्वल टू वन होता है परफेक्टली ब्लैक बॉडी के लिए, निग्लेक्ट टी जीरो इज नॉट गिवन। अगर नहीं जीवन है तो उसे भूल जाए। एक बार खाली मैं स्टीफन कॉन्स्टेंट की यूनिट निकाल के दिखा देता हूं आपको, देखो यहां से निकल दो यूनिट, देखो यहाँ पे ये फॉर्मूला है, देखो व्हाट इज सिग्मा इक्वल टू क्यू बाय टी पी ए टी रेस्ट टू 4, यूनिट ऐसा यूनिट क्या होगी, दिस इज जूल्स, टाइम सेकेंड, टी तो यूनिट लेते हैं एरिया मीटर स्क्वायर, टेम्परेचर केल्विन रेस्ट टू 4, so the unit is what, joules per second meter square kelvin raised to 4। एक और क्या लिख सकता हूँ joule per second के बदले, joule per second के बदले क्या लिख सकता हूँ, so what, what, that's it, so ये unit, ये मैंने टेबल के फॉर्म में दिया है आपको, तो अपने नोट्स में से देख लेना। अगर मैंने कभी बोला स्टीफन लॉ का फॉर्मूला बोल तो क्या फॉर्मूला बोलेंगे, एनीबॉडी हु कैन से ऑन योर ओन, क्यू बाय टी इक्वल टू स्टीफन लॉ का फॉर्मूला, फाइनल फॉर्मूला, स्मॉल ई मा स्टीफन कांस्टेंट, हां ए ए * हां m t रेस्ट टू 4 - t 0 रेस्ट टू 4,
वेरी गुड रितिका. खाली इतना बताओ, व्हाट इज छोटा ई इन दैट इक्वेशन? छोटा ई क्या होता है उसमें? छोटा ई होता है कोएफिशिएंट ऑफ एमिशन. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन टी एंड टी जीरो? एनीवन हु कैन से? बड़ा टी और बड़ा टी जीरो क्या है दोनों में? डिफरेंस क्या है दोनों क्या है? T0 is the heat in the surrounding. T0 is absolute यानी केल्विन में. हाँ, ये ध्यान रखना, absolute यानी केल्विन वाला. T और T0 दोनों absolute temperature है, but capital T is absolute temperature of the body and T0 is absolute temperature of the surrounding. That's it. अबे ना इसके बाद after this we'll be doing. We'll be doing, what do you mean by specific heat of a substance? ये एक्चुअली 11 स्टैंडर्ड में किया था, लेकिन फिर सब लोग ना बोल रहे थे कि नहीं किया नहीं किया नहीं किया, तो मैं क्या बोलूं अभी? मैं बोला ठीक है, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद है मैंने किया था. ये लिखो, टाइटल लिखो, डिफाइन स्पेसिफिक हीट ऑफ अ सब्सटेंस. कितना समय बचा है हमारे पास? 3 मिनट. चले डिफाइन स्पेसिफिक हीट ऑफ अ सब्सटेंस. अरे मुझे एक बात बताओ, मुझे हीट सप्लाई कर रहे हैं और एक सब्सटेंस को गर्म कर रहे हैं, उसको हीट करना है. और उसको हीट करना है 1 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब अगर 27 डिग्री सेंटीग्रेड तो आई वांट टू मेक इट 28, यानी 300 केल्विन है तो उसको 301 केल्विन करना है. तो आई हैव टू सप्लाई हीट. मुझे इतना बताओ, अगर एक छोटा सा मास होता है, एकदम जरा सा मास, और उसको हीट करना होता और इतने बड़े मास को हीट करना होता, कहां पे हीट ज्यादा लगानी पड़ती? 1 डिग्री सेंटीग्रेड से सपोज दोनों को रेज कराना है, तो बड़े मास में ज्यादा हीट या छोटे मास में ज्यादा हीट? बड़े मास में ज्यादा हीट. बड़े मास में, मतलब हीट सप्लाई, अगर मास छोटा तो हीट सप्लाई भी कम, मास बड़ा तो हीट सप्लाई भी ज्यादा. तो व्हाट इज द रिलेशन ऑफ, कैन सी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल? बोलो बोलो, मास ज्यादा तो हीट सप्लाई कम से ज्यादा, एम आई राइट और रॉन्ग? सिमिलरली सपोज आई वुड रीच बाय 10 डिग्री सेंटीग्रेड, इसको सपोज 10 डिग्री सेंटीग्रेड से बढ़ाना है, और इसको 5 डिग्री सेंटीग्रेड या 1 डिग्री सेंटीग्रेड से, तो अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ाना है हमको तो हीट सप्लाई भी ज्यादा होगी, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू राइज ऑफ टेम्परेचर डेल्टा टी. देयरफॉर कैन से कंबाइनिंग द टू, क्यू इज प्रोपोर्शनल टू एम इनटू डेल्टा टी. मास ज्यादा तो हीट सप्लाई रिक्वायर्ड मोर, राइज ऑफ टेम्परेचर ज्यादा करना है, सपोज 50 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाना है तो हीट सप्लाई विल बी मोर, एंड देयरफॉर क्यू इक्वल टू m into s into delta t. This s is a constant, which is called a specific heat of a substance. And therefore, s ka formula kya hai? Q upon m delta t.